यार अब तो एग्जाम भी शुरू होने वाले हैं, मेरी पढ़ाई कब शुरू होगी? यार वो इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में थोड़ी हेल्प मिल जाती तो मजा ही आ जाता। जी राजीव सर, मैं आपको इंग्लिश के एग्जाम के क्वेश्चंस बता देती हूँ, आप वो प्रिंट करवा के ना बनवा दीजिएगा क्वेश्चन पेपर उसका। क्वेश्चन नंबर 1 है चैप्टर नंबर 2 से, उसको थर्ड क्वेश्चन जो है ना, हाउ डिड ही डू इट, या प्लीज राइट इट डाउन, या ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है व्हाई शुड वी विजिट टेंपल्स, ठीक है, ये चैप्टर 5 का क्वेश्चन है, ओके ठीक है। चैप्टर 7 से इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट द ब्रेन, ये वाला क्वेश्चन बहुत जरूरी है, ये 5 मार्क में आएगा, ठीक है। यार देखिए ये लो, क्वेश्चन पेपर भी बन गया और मैं भी बन गया, क्या सीबीएसई का टॉपर। हाँ तो सर, ये है इस बार का आईसीएसई इंग्लिश बोर्ड एग्जाम का पेपर। आईसीएसई